गाइस, डॉग्स यानी कुत्ते तो हम सभी ने देखे हैं, लेकिन क्या आपने दुनिया का सबसे रिच कुत्ता देखा है? नहीं ना, कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूँ। दरअसल इस कुत्ते का नाम है गंथार और ये जर्मन शेफर्ड कुत्तों की प्रजाति से है। बाय द वे, ये कोई ऐसा या वैसा कुत्ता नहीं है। दरअसल ये दुनिया का सबसे अमीर कुत्ता है। जी हाँ दोस्तों, जिसके पास खुद का प्राइवेट जेट और एक खुद का प्राइवेट आइलैंड है, जिसकी टोटल संपत्ति लगभग 14.5 करोड़ डॉलर्स है, जो कि इंडियन रुपीज़ में लगभग 9 अरब और 70 करोड़ रुपयों के करीब में होते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।